अभी मजा आएगा ना। मम्मी जी आप आइए ना, अंदर हाँ। आइए। अरे ठीक है, तुम लोग आराम करो। ए अवधेश, ये टीवी काहे इतना जोर से चला के रखे हो? तो क्या नाचो मैं? ए बेटा, अब शादी हो गया है, टीवी से आगे चलो, बीबी बढ़ो, उसका ख्याल रखा करो। हाँ, अब कुछ है साल तो बचे हैं, फिर तो टीवी ना देखना है। हाँ? ए दुल्हन, सुबह उठने का कौनो जल्दी नहीं है, हाँ? आराम से उठ, ठीक है? और कद्दुआ बनेगा सुबह। सुबह रेसिपी बताए थे, याद है ना? जी मम्मी जी। हाँ, अच्छा हम जा रहे हैं। सुनो, कमरा में से आवाज आना चाहिए, टीवी का नहीं, मियाँ बीवी का। कहाँ समझा? हैं? शाबाश बेटा, बहुत सब क्या देखना पड़ रहा है। अच्छा है मैं